الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللہ رب العزت نے ہمیں دو نعمتیں عطا فرمائی ہیں, ایک کلام اللہ قرآن عظیم الشان اور دوسرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات بابرکات. قرآن عظیم الشان ایک ضابطہ حیات ہے, قرآن عظیم الشان دستور حیات ہے, قرآن منشور حیات ہے, بلکہ حقیقت یہ ہے یہ قرآن انسانیت کے لیے آب حیات ہے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہستی ہے جنہوں نے انسانیت کے سامنے قرآن کے اوپر عمل کر کے دکھانا تھا اور اپنا فریضہ پورا کر کے اپنے رب کے پاس تشریف لے گئے. کتاب اللہ قرآن عظیم الشان کی فضیلت کے لیے مختصر اتنی بات کافی ہے کہ یہ اللہ کا کلام ہے. نوشیروان ایک بادشاہ گزرا ہے, اس کے دربار میں ایک دیہاتی بندہ آیا. دربار نے پوچھا تو کون ہے؟ اس نے کہا کہ میں ایک عام دیہاتی بندہ بادشاہ سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں. دربار نے پیغام اندر بھیجا, بادشاہ کی طرف سے جواب آیا کہ اسے اندر بھیج دو. جب یہ دیہاتی بندہ بادشاہ کے پاس پہنچا, بادشاہ نے پھر پوچھا تو کون ہے؟ دیہاتی بندے نے کہا بادشاہ سلامت, میں سید العرب ہوں, یعنی عرب کا سردار, عرب کا بادشاہ ہوں. بادشاہ نے کہا کہ جس دربان نے پیغام پہنچایا تھا وہ دربان تو یہ کہہ رہا تھا کہ ایک عام دیہاتی دیہات کا رہنے والا آدمی ہے, جبکہ آپ کہہ رہے ہیں کہ میں سید العرب, عرب کا سردار ہوں, تو مجھے یہ بات سمجھ نہیں آ رہی. دیہاتی بندے نے جواب دیا بادشاہ سلامت, جب تک میں آپ کے پاس نہیں پہنچا تھا, جب تک مجھے آپ کی ہم کلامی کا شرف حاصل نہیں ہوا تھا, میں دروازے پہ کھڑے ہو کے دربان سے بات کر رہا تھا, تو اس وقت ایک عام دیہاتی بندہ تھا, لیکن جب میں دروازے سے آپ کے قدموں میں پہنچا, آپ کے تخت کے پاس پہنچا, آپ کی ہم کلامی کا شرف مجھے حاصل ہوا, آپ سے بات چیت ہوئی, تو اس ہم کلامی, اس بات چیت کے نتیجے میں میں سید العرب, عرب کا سردار بن چکا ہوں. سوچنے کی بات ہے, اگر دنیا کے اندر ایک عام بندہ بادشاہ کے ساتھ ہم کلامی کا شرف حاصل کر لے تو وہ اپنے آپ کو کتنا بڑا سمجھتا ہے. یہ قرآن عظیم الشان اللہ رب العزت کا کلام ہے. جب کوئی بندہ قرآن عظیم الشان کی تلاوت کرتا ہے تو وہ حقیقت میں اللہ سے ہم کلام ہو رہا ہوتا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ میرے اللہ نے ہم کلامی فرمائی تو وہ کلیم اللہ ٹھہرے. اللہ نے اپنے محبوب سے کہہ دیا, محبوب اپنی امت سے کہیں قرآن کی تلاوت کریں, جب بھی قرآن پڑھیں گے رب سے ہم کلامی کا شرف انہیں حاصل ہوتا رہے گا. تو یہ قرآن عظیم الشان وہ نعمت ہے جو اللہ رب العزت نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نازل فرمائی, پھر اللہ نے محبوب کے ذریعے ہمیں عطا فرمائی.
ये कुरान हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर तकरीबन 23 साल के अरसे के अंदर नाजिल हुआ। कुरान अजीमुशान के अंदर 114 सूरते हैं। हम पहले कई सूरतों का तर्जमा, तफसीर, तशरी, तौजी कर चुके हैं, खवातीन पढ़ चुकी है, जैसा कि सूरे मरियम की तफसीर अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से मुकम्मल हो चुकी है, सूरे यासीन की तफसीर हमारी मुकम्मल हो चुकी है, इसी तरह सूरतुल हुजरात की तफसीर हमारी अल्लाह के फजल करम से मुकम्मल हो चुकी है। तो अब हमने ये नीयत की है कि पूरे कुरान का तर्जमा पढ़ाया जाए और तरतीब के साथ ये सिलसिला शुरू किया जाए ताकि हमें पता चले कि अल्लाह का कलाम हमसे क्या तकाजा करता है, अल्लाह का कलाम हमसे क्या मांगता है, हमने क्या करना है, कुरान की पुकार क्या है, कुरान की सदा क्या है। एक तो कुरान की तिलावत करने का सवाब मिलेगा, दूसरा कुरान को समझने का सवाब मिलेगा, कुरान की तफसीर पढ़ने का हमें सवाब मिलेगा, कुरान को देखने का भी हमें सवाब मिलेगा। जिस तरह माँ बाप के चेहरे को देखने पर सवाब मिलता है, बैतुल्लाह की जियारत पर सवाब मिलता है, जिस तरह मुकद्दस पाकीजा मकामात होते हैं उनको देखने पर अजर मिलता है, उलमा की जियारत करने पर सवाब मिलता है, इसी तरह ये कुरान वो किताब वो कलामुल्ला है जिसकी जियारत पर अल्लाह ताला बंदों को अजर सवाब अता फरमा देते हैं। और ये कुरान अल्लाह का वो कलाम है जिसकी तिलावत अल्लाह ने खुद फरमाई है। अल्लाह ने जमीनो आसमान के पैदा करने से कबल सूरे ताहा और सूरे यासीन, अल्लाह कमी पेशी मुआफ फरमाए, इन दो सूरतों की अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तिलावत फरमाई। जब फरिश्तों ने तिलावत को सुना तो फरिश्तों ने उस वक्त कहा, मुबारकबाद के मुस्तहिक है वो लोग जिनके ऊपर ये कुरान उतारा जाएगा, मुबारकबाद के मुस्तहिक है वो दिल जिनके दिलों के अंदर ये कुरान होगा, खुशबख्त है वो उम्मत जो इन सूरतों की कुरान की तिलावत करेगी। तो यूं समझ ले कि हम उस कलामुल्लाह को पढ़ते हैं, उस कलामुल्लाह को समझते हैं जिसकी तिलावत अल्लाह ने खुद फरमाई है। जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये कलाम पढ़ा तो उसकी सआदत हमें नसीब हो जाती है, और दूसरी हमारे इसके अंदर खुशबख्ती ये है कि इस कलामुल्लाह की तिलावत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई, जैसा कि मेरे अल्लाह ने कुरान अजीमुशान में फरमाया, उतलु मा उहिया इलैका मिनल किताब, कि आपके ऊपर जो नाजिल किया गया आप उसकी तिलावत कीजिए। और नबी अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह ने एक जगह फरमाया, या अय्युहल मुज़म्मिल, ए कंबल ओढ़ने वाले, एक काली कमली ओढ़ने वाले, कुमिल लैला इल्ला कलीला, निस्फहु अव इन्कुस मिन्हु कलीला, औ ज़िद अलैह वरत्तिलिल कुरान तरतीला, कि आप रात के वक्त कयाम करें, पूरी रात कयाम करें, आधा कर ले, कुछ कम कर ले, ज्यादा कर ले। अल्लाह ने अपने महबूब को ये कई सारे ऑप्शन दिए और आखिर के अंदर फरमाया, वरत्तिलिल कुरान तरतीला, महबूब आप ठहर ठहर कर कुरान की तिलावत कीजिए। कुरान को अल्लाह ने भी पढ़ आप अलैहिस्सलाम कुरान को इस कलामुल्लाह को पढ़ते थे। तो जब हम कुरान पढ़ते हैं तो हमें ये सआदत ये नसीब हो जाती है कि हम उस किताब को पढ़ रहे हैं जिसकी तिलावत अल्लाह ने की, जिसकी तिलावत नबी अलैहिस्सलाम ने की है। कुरान अजीमुशान के अंदर जो सबसे बड़ी सूरत है और वो तकरीबन 250 पारों के ऊपर मुश्तमिल है, उस सूरत का नाम सूरतुल बकरा है। इस सूरत के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बहुत सारे अहकामात बयान किए हैं और बनी इसराइल का वाकया भी इस सूरत मुबारका के अंदर बयान किया। इस सूरत के अंदर
40 रुकू है और 286 आयात है। ये सूरतुल बकरा मदीना तय्यबा के अंदर नाजिल हुई। बकरा किसे कहते हैं? बकरा गाय को कहा जाता है, लेकिन जो नर और मादा दोनों के ऊपर बकरा का इतलाक हो सकता है। यह है कि मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में एक शख्स को उसके भतीजों ने कत्ल कर दिया। कोई जमीन का मामला था, उसकी चूंकि औलाद नहीं थी, उनके ऊपर कब्जा हम कर लेंगे। नाचे ऐसी जगह पे कत्ल किया कि जहां पे कोई देखने वाला नहीं था। अब ये बड़े खुश हो गए कि जमीनें हमें मिल जाएगी और किसी को पता भी नहीं कि कत्ल किसने किया है। चूंकि कत्ल के लिए गवाहों का होना जरूरी है और गवाह तो कोई था नहीं वहां पे। नाचे ये सारे मिलकर और रोते हुए मूसा अलैहिस्सलाम के पास पहुंचे। जैसा कि सूरह यूसुफ के अंदर यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों के बारे में आता कि भाइयों ने खुद अपने हाथों से यूसुफ को कुएं के अंदर डाला और जब शाम के वक्त आए वह जाऊ अबाहुम इशाई यबकुन, रोते हुए आए। खुद ही अपने हाथों से भाई को कुएं में डाला और रोते हुए आए कि यूसुफ को तो भेड़िया खा गया। फाकलाहुज़े, और कपड़ों के ऊपर कोई झूठा खून और रंग भी लगा के ले आए। लेकिन अल्लाह ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को जिंदगी थी। फिर 40 साल के बाद याकूब और यूसुफ की मुलाकात हो जाती है। तो मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में भतीजे चचा को कत्ल करने के बाद मूसा अलैहिस्सलाम के पास फरियादी बन के आए, हमारे चचा के ऊपर किसी ने जुल्म किया, चचा को कत्ल कर दिया, हमें इंसाफ दिलाया जाए, कातिल को पकड़ा जाए, कातिल कौन है, कातिल को गिरफ्तार करके फांसी के फंदे के ऊपर चढ़ाया जाए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से राब्ता किया, अल्लाह मैं क्या करूं? तो मेरे अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया कि आप इन्हें कहो फज़बहु बकरा, ये एक गाय को ज़बह करें। गाय को ज़बह करने के बाद उसका दिल निकाला जाए, वो दिल मरने वाले के जिस्म के साथ लगाया जाए तो मुर्दा खुद बतलाएगा कि मुझे किसने कत्ल किया है। आगे जाके फिर इस गाय का तस्किरा भी आ रहा है। जब मूसा अलैहिस्सलाम ने उन लोगों से फरमाया कि तुम गाय को ज़बह करो, तो उन्होंने आगे से मूसा अलैहिस्सलाम से सवालात करने शुरू कर दिए। कालुद उलना रब्बका युबयिन लना माही, कि मूसा अपने अल्लाह से रब से ये पूछ के बताओ कि वो गाय कैसी होनी चाहिए। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया इन्नहा बकरतुल्ला फारिज़ुन वला बिकर, वो गाय ना तो बहुत ज्यादा बूढ़ी हो और ना बहुत ज्यादा छोटी हो, दरमियानी हो। जब मूसा अलैहिस्सलाम ने ये कहा तो उन्होंने आगे से फिर कहा मूसा अपने रब से ये तो पूछ के बता कि उसका रंग कैसा होना चाहिए। गाय काली होनी चाहिए, सफेद होनी चाहिए, सुरख होनी चाहिए, कैसी होनी चाहिए, उसका रंग कैसा होना चाहिए। वो रंग के हवाले से एक बात आई कि ईद उल अज़हा के मौके पे जो जानवर खरीदे जाते हैं तो वो मर्द खरीद के लाते हैं, औरतें बहुत कम जाती हैं, बस औरतें भी पसंद करके लाती हैं और उमूमन मर्द हजरात ही बकरे को, गाय को, दुम्बे को पसंद करते हैं। अगर ये जिम्मेदारी औरतों की होती तो औरतें कहती हमें तो पिंक कलर चाहिए, हमें तो ब्लू कलर चाहिए, हमें तो फलां जानवर का कलर चाहिए। वो कलर न मिलता तो ये खवातीन बेचारी परेशान हो जाती। जैसे खवातीन को कलर मैच करने का बड़ा शौक होता है कि दुपट्टा इस कलर का होना चाहिए, तो शलवार इस कलर की होनी चाहिए, फिर ज्वेलरी ऐसी होनी चाहिए, फिर मेकअप ऐसा होना चाहिए। तो बनी इसराइल उन लोगों ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि गाय का रंग कैसा होना चाहिए। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया इन्नहु यकूलु इन्नहा बकरतुन सफराउ, कि वो गाय जर्द खूब गहरी होनी चाहिए। फिर
फिर आगे से कहने लगे उद उलना रब्बक युबयिन लना मा ही, उस अपने रब से पूछ के बता कि वो किस किस्म की होनी चाहिए। क्योंकि इन्नल बकरा तशाबह अलैना, इस गाय के अंदर शुबह पड़ चुका है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया इन्नहु यकूलु इन्नहा बकरतुल्ला ज़लूलुन तुसीरुल अर्ज वला तस्किल हर्स मुसल्लमतुल्ला शियत फीहा। अल्लाह ने फरमाया कि आप इन्हें कहें कि वो गाय ऐसी हो जो मेहनत करने वाली ना हो, यानी उस गाय के जरिए जमीन को पानी ना दिया जाता हो, उस जमीन के अंदर इस जानवर गाय के जरिए हल ना चलाया जाता हो, उसके अंदर कोई ऐब ना हो, कोई दाग ना हो, बेऐब गाय होनी चाहिए। फकुल लज़रिबूहु बिबाज़िहा, अल्लाह ने फरमाया उस गाय को फिर ज़बह करने के बाद ही इसका बाद हिस्सा बाद हिस्से के साथ मारे, उसके जिस्म के साथ लगाए। कज़ालिक युहिल्लाहुल मौता व युरीकुम आयातिही लअल्लकुम ताक़िलून, अल्लाह ताला मुर्दों को जिंदा करेगा और अल्लाह ताला अपनी निशानियां दिखाएगा। तो इन आयात के अंदर फिर मूसा अलैहिस्सलाम और उनके दरमियान जो बात हुई थी कि वो गाय किस किस्म की होनी चाहिए, अब ये यहाँ पे एक बात समझ लें कि अगर ये लोग मूसा अलैहिस्सलाम से ज्यादा सवाल न करते तो जो वो गाय इन्हें मिलती उसी गाय को ये ज़बह कर देते। लेकिन जब ये ज्यादा सवाल के चक्कर में पड़े, यूं क्यों है, तो यूं होना चाहिए, तो ये क्या होना चाहिए, तो इसकी वजह से ये मुश्किलात के अंदर फंसते चले गए। और मैंने बाज जगह पे यहां तक पढ़ा है कि इन लोगों ने जब उस गाय को तलाश किया, वो गाय सिर्फ एक ही लड़के के पास थी और वो अपनी माँ की खिदमत किया करता था, वो इस गाय का दूध अपनी माँ को पिलाता, जो बच जाता उसे बेचकर माँ की खिदमत किया करता था। तो इन लोगों ने उस लड़के से कहा कि ये गाय तो हमें दे दो, उसने कहा मैं तो नहीं दे सकता। उन्होंने कहा कि आपको इतने पैसे देते हैं, ये करते वो करते, कहते मैंने नहीं बेचना, मैं तो माँ की खिदमत करनी होती है। हत्ता कि उन लोगों ने यहां तक कह दिया कि एक तरफ पलड़े के अंदर हम गाय को रखते हैं, दूसरी तरफ सोने और चांदी को रखते हैं, आपको गाय के वजन के बराबर सोना और चांदी देते हैं। तो उस नौजवान को गाय के बराबर सोना और चांदी देकर गाय को खरीदा गया। यहाँ पे एक बात समझ आई कि वो लड़का अपनी माँ की खिदमत की वजह से गाय को बेचने के लिए तैयार न हुआ, तो अल्लाह ताला ने माँ की खिदमत की वजह से उसे कितना ज्यादा सोना और चांदी अता फरमा दिया। माँ की खिदमत की वजह से अल्लाह ताला बंदों को नवाजते हैं। और मैं बारहा कहा करता हूँ कि बास मरतबा बंदा अपनी मेहनत की वजह से वहां तक पहुंच नहीं सकता जहां तक बंदे को माँ बाप की दुआएं पहुंचा देती है। किसी कहने वाले ने क्या खूब कहा, दूर बैठा कोई तो दुआएं देता है, दूर बैठा कोई तो दुआएं देता है, मैं डूबता हूं समंदर उछाल देता है। किसी के पीछे माँ की दुआ होती है, बाप की दुआ होती है, इन दुआओं की बरकत से अल्लाह बंदे को इज्जत अता फरमा देती है। और दुनिया के अंदर जितने मशहूर मुफस्सिरीन मुहद्दिसीन फुकहा औलियाउल्लाह गुजरे हैं, उन सब के पीछे माँ बाप की दुआएं नजर आती हैं। ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह बंगाल के सफर पे तशरीफ ले गए तो कई हजार लोगों ने इस्लाम कबूल किया, बैयत तौबा की। जब आप सफर से वापस तशरीफ लाए, वालदा के पास पहुंचे, अम्मी अल्लाह ने मुझे ये मकाम दिया, इतने लोग मुसलमान हो गए, इतने लोगों ने गुनाहों के ऊपर पक्की सच्ची सुच्ची तौबा की है। तो माँ ने कहा बेटा इसमें तेरा कमाल नहीं है बल्कि मेरा कमाल है। ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी अम्मी की खिदमत में अर्ज किया, अम्मी आपका कमाल कैसे है? तो माँ ने कहा बेटा मैंने तुझे बचपन के अंदर कभी बगैर वुजू के दूध नहीं पिलाया और मैं तेरे लिए दुआ किया करती थी, अल्लाह मेरे बेटे मुईनुद्दीन को वक्त का वली बना दे। बेटा मैंने बचपन के अंदर तेरे लिए दुआएं की, अल्लाह ने उस दुआ की बरकत से आज तुझे दुनिया के अंदर ये मकामात अता फरमा दिए। ख्वाजा बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा, हजरत आपको अब्दाल का मकाम कैसे मिला? ये तसव्वुफ सुलूक के अंदर ये विलायत की दुनिया में चंद चीजें होती है, गौस, कुतुब, अब्दाल, वली। तो ये अब्दाल भी एक मकाम है। ख्वाजा बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया मुझे अब्दाल का मकाम अपनी माँ की दुआ की बरकत से मिला। हजरत वो कैसे?
ख्वाजा बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, रात का वक्त था, सर्दियों का मौसम था, ठंडी यकबस्ता हवा चल रही थी, मेरी वालदा ने मुझसे रात के वक्त पानी मांगा, मैंने घर के मटके के अंदर मिशकीजे के अंदर पानी तलाश किया मगर पानी मुझे मिल ना सका, मैं घर से बाहर चला गया, जब पानी लेकर वालदा के पास पहुंचा तो मेरी वालदा की आंख लग चुकी। देखकर मकबूल हज कमाता रहा, मकबूल हज का सवाब लेता रहा, हत्ता के काफी देर के बाद रात के आखिरी पहर जब मेरी वालदा की आंख खुली तो मेरी वालदा ने मेरी तरफ देखा और कहा, बेटा कब से खड़े हो? मैंने कहा, अम्मी जब आपने मुझसे पानी मांगा था उसके थोड़ी देर के बाद मैं पानी लेके हाजिर हो गया, तो वालदा की जुबान से दुआ निकली, बेटा तूने खिदमत करके मां का दिल खुश कर दिया, जा अल्लाह तुझे वक्त का अबदाल बना दे। ख्वाजा बायजीद मुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, माँ की जुबान से तहज्जुद के वक्त में दुआ निकली, अल्लाह ने उस दुआ की बरकत से मुझे अबदाल का मकाम अता फरमा दिया। तो माँ की दुआएं, वालिद की दुआएं बंदे को वहां तक पहुंचा देती है। और बास मरता मैं कहा करता हूं कि जो नौजवान हमारा तबका होता है वो माँ बाप के दरमियान वो फर्क करते हैं, वो कैसे? अब एक लड़का होता है यूनिवर्सिटी के अंदर कॉलेज के अंदर पढ़ता है, उसने दूर जाना होता है, मिसाल के तौर पे मुल्तान का रहने वाला, अब उसने बीजड़ जाना है तो कहते हैं अब मुझे यहाँ घर से मेट्रो स्टेशन तक जाना होता है, तो फिर वहां पे जाना होता है, फिर वापसी के अंदर तंगी होती है, आप मुझे कोई बाइक लेके दे, मोटरसाइकिल लेके दे। वालिद कहता है, बेटा मैं मेहनत मजदूरी करने वाला, मोटरसाइकिल कहाँ पे लेके दे सकता हूँ? बच्चा कहता है, नहीं अब मुझे अपनी मोटरसाइकिल चाहिए, मेरे लिए आसानी होगी। तो वालिद कहीं से कर्जा उठा के अपने बच्चे को मोटरसाइकिल लेके देता है कि बेटा ले, मैं कहीं पे मेहनत मजदूरी ज्यादा करके कर्जा उतार दूंगा। अब बच्चा नई मोटरसाइकिल लेके किसी पेंटर के पास जाता है और उसे कहते हैं कि इसकी हेडलाइट के ऊपर या पीछे वाली लाइट के ऊपर लिखो, ये सब मेरी माँ की दुआ का नतीजा है, ये सब मेरी माँ की दुआ का नतीजा है। कोई इस नौजवान से पूछे, खुदा के बंदे तुझे मोटरसाइकिल अम्मी ने लेके दी है, तुझे मोटरसाइकिल कर्जा अम्मी ने लेके दिया है, कर्जा तो सारा अब्बू ने लिया है, मोटरसाइकिल अब्बू ने लेके दी है, आपको यूं लिखवाना चाहिए था, ये सब मेरे वालिदैन की दुआओं का नतीजा। वालिदैन के अंदर अम्मी भी आ जाती है, वालिदैन के अंदर अब्बू भी आ जाता है। बाप जन्नत का दरवाजा है और माँ के कदमों के नीचे अल्लाह ने जन्नत रखी है, तो ये जन्नत उसी वक्त मिलेगी ना जब बंदा जन्नत के दरवाजे से दाखिल होगा। तो गोए के माँ को भी खुश करना होता है और अपने वालिद की भी खिदमत करनी होती है। और हकीकत यही है, जब तक ये नेमत पास होती है उस वक्त तक बंदे को कदर नहीं होती, जब माँ बाप की नेमत ली जाती है फिर बंदा रोता है, अफसोस करता है, आंसू बहाता है, लेकिन वो नेमत लौट के बंदे के पास नहीं आ सकती। दुनिया ही के अंदर जिनके वालिदैन या कोई एक जिंदा है उनकी कदर करें, उनकी इताअत करें, खिदमत करें, फर्माबरदारी करें, उनकी दुआएं लेने की कोशिश करें। जब दुनिया के अंदर माँ बाप के दिल से दुआ निकलती है, अल्लाह उन दुआओं को औलाद के हक में इस तरह कबूल फरमाते हैं जिस तरह बनी इसराइल के अंबिया की दुआओं को अल्लाह कबूल फरमाया करते थे। दो चीजें हैं, एक होता है दुआ करवाना और दूसरा है दुआ लेना। दुआ करवाने से मुराद बेटा अपनी अम्मी के पास गया, अम्मी मेरे लिए दुआ कर दे, अम्मी मेरे कारोबार के लिए दुआ कर दे, अम्मी मेरी पढ़ाई के लिए दुआ कर दे, ये होता है वालिदैन से दुआ करवाना। और एक है दुआ लेना। दुआ लेना क्या होता है? बच्चा अपनी माँ बाप की, बेटी आपकी ऐसी खिदमत करे कि उनके दिल से खुद ब खुद दुआ निकले। जब दिल से दुआ निकलती है वो जरूर असर करती है, अल्लाह उन दुआओं को शर्फ़ कबूलियत अता फरमा देते हैं। तो बाद में कर रहा था कि मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे फरमाया कि वो गाय ज़बह करो, तो उन्होंने उस नौजवान से वो गाय खरीदी। गाय ज़बह करने के बाद उसका दिल जब मुर्दे के साथ लगाया तो फिर मुर्दे ने बतलाया कि मेरे कातिल कौन है। जो मुकदमा लड़ने के लिए आए थे, जो मुद्दई बनकर आए थे, वो खुद ही कातिल बने, खुद ही कातिल थे, उन्होंने खुद ही अपने हाथों से अपने चचा को कत्ल किया। तो चूंकि इस सूरत के अंदर गाय का तस्किरा है तो उस वजह से इस सूरत का नाम भी सूरतुल बकरा है। इस सूरत के शुरू के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाते हैं, अलिफ लाम मीम। अलिफ लाम मीम इसी तरह कुरान पाक के अंदर मुतअद्दद मकामात के ऊपर और भी बहुत सारे हरूफ आते हैं, जैसे हामीम,
काफ नून अलिफ लाम मीम स्वाद काफ हा या ऐन स्वाद, और जैसा कि लोहे कुरानी होते हैं उन तमाम के अंदर इन सब चीजों को जमा कर दिया गया है। तो जितने भी ये नाम आते हैं तो इन्हें कहते हैं हरूफ मुकत्तआत। और इनका माना क्या बनता है, तो इसकी यहाँ पे बात समझ लें कि हरूफ मुकत्तआत कुरान के अंदर जितने भी है इनकी इनके मानी अल्लाह रब्बुल इज्जत और अल्लाह का रसूल ही बेहतर जानते हैं कि इसकी मुराद क्या है। बाज़ उलमा ने बाज मुफस्सरीन ने इनके मानी बयान किए हैं, लेकिन जो तमाम उलमाए किराम इस बात के ऊपर मुत्तफिक हैं वो ये कि इसकी मुराद अल्लाह बेहतर जानते हैं। अलिफ लाम मीम ये पूरी एक आयत बन गई। अलिफ लाम मीम ये भी कुरान का हिस्सा है, कुरान से अलग नहीं है। मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब कोई कुरान का एक हर्फ पढ़ता है अल्लाह उसे 10 नेकियां अता फरमा देते हैं। अब मिसाल के तौर पे मैंने पढ़ा अलिफ लाम मीम, अब जो सुन रही है तो उन्होंने भी साथ साथ पढ़ा अलिफ लाम मीम, तो अल्लाह ताला ने उनको 30 नेकियां अता फरमा दी। क्यों? इसलिए कि अलिफ अलहदा हर्फ है, लाम अलहदा हर्फ है, मीम अलहदा हर्फ है। तो जब हम पढ़ते हैं अलिफ लाम मीम, तीन हरूफ की तिलावत की अल्लाह ने 30 नेकियां अता फरमा दी। और बास जो कुरान के साथ मोहब्बत करने वाले मशायख ये फरमाते हैं कि जब बंदा अलिफ लाम मीम पढ़ता है तो अल्लाह उसे 90 नेकियां अता फरमा देते हैं। वो क्यों? इसलिए कि अलिफ अलहदा हर्फ, लाम अलहदा हर्फ, मीम अलहदा हर्फ, फिर अलिफ के तीन हर्फ बनते हैं अलिफ लाम फा, लाम के तीन हर्फ बनते हैं लाम अलिफ मीम, मीम के तीन हरूफ बनते हैं मीम या मीम। तो कहे कि ये 9 हरूफ बन गए और एक हरफ की तिलावत पर 10 नेकियां मिलती है। तो जब हम अलिफ लाम मीम पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला इस पर 90 नेकियां हमें अता फरमा देंगे। और बास मरतबा अल्लाह ताला एक नेकी के ऊपर खुश होके बंदे की बख्शिश फरमा देते हैं। इसलिए दुनिया के अंदर जब कभी जहां कहीं जो भी नेकी करने का मौका मिले तो उस नेकी को हल्का न समझा करें, उस नेकी को मामूली न समझा करें, बल्कि उस नेकी को फौरन कर लिया करें। हमें नहीं पता कि कौन सी नेकी अल्लाह की बारगाह में कबूलियत पाती है, किस नेकी को कबूल करके अल्लाह बंदे की बख्शिश फरमा देते हैं। चुनाचे जुबैदा खातून एक नेक औरत गुजरी है, हारून और रशीद की बीवी थी, और मलका जुबैदा खातून ने बकायदा एक बहुत बड़ी नहर भी बनवाई थी। अगर कोई बंदा अराफात के मैदान में जाए तो उसके निशानात आज भी मौजूद है। जब जुबैदा का इंतकाल हुआ, वो नेक औरत ऐसी थी कि यतीम बच्चियों की शादियां करवाती थी, मुसाफिर खाने बनवाती थी, मुसाफिरों के लिए खाने पीने का इंतजाम किया हुआ था। तो उसके इंतकाल के बाद, उसके मरने के बाद किसने ख्वाब के अंदर देखा और पूछा कि आपके साथ क्या बना। जुबैदा खातून ने जवाब दिया कि अल्लाह ताला ने एक अमल की बरकत से मेरी बख्शिश फरमा दी। पूछा वो अमल क्या है, जुबैदा खातून ने कहा कि दुनिया के अंदर एक मरतबा मैं खाना खा रही थी, लुकमा उठा के मुंह के करीब ले जा चुकी थी, दूसरी तरफ घर के करीब जो मस्जिद थी उस मस्जिद के अंदर से आजान की आवाज मेरे कानों के अंदर आई, जब अल्लाह का नाम मेरे कानों के अंदर गूंजा तो मैंने वो लुकमा दस्तरखान पे रख दिया, मेरे आधे सर पे दुपट्टा था और आधा सर नंगा था, तो मैंने अल्लाह के नाम का अदब करते हुए अपने पूरे सर को दुपट्टे के साथ छुपा दिया, मैंने अल्लाह के नाम की ताजीम करते हुए अपने सर को दुपट्टे के साथ ढांप लिया। मरने के बाद जब मैं अल्लाह के सामने पेश हुई तो अल्लाह ने फरमाया मेरी बंदी तूने दुनिया के अंदर अपने एक लुकमे को रख कर मेरे नाम का अदब किया था, जा इस नाम के अदब की वजह से मैं तेरी बख्शिश कर देता हूं। अल्लाह ने उस नेकी को कबूल करके उसकी मगफरत फरमा दी, अल्लाह ने उसकी बख्शिश फरमा दी। तो अल्लाह तो बहाना ढूंढते, रहमत हक बहाना बेजोयत, अल्लाह की रहमत बहाना ढूंढती है कि मेरी बंदी कोई अमल करे जिस अमल को कबूल करके मैं उसकी मगफरत कर दूं। इसलिए किसी भी नेकी को मामूली न समझा करें, किसी भी नेकी को हल्का न समझा करें, हर नेकी को बड़ा समझा करें। जब बड़ी नेकी को बड़ा समझेंगे अल्लाह ताला उस नेकी को कबूल करके इंशाल्लाह बख्शिश और मगफरत जरूर फरमा देंगे। ज़ालिकल किताबुल रैब फी, जालिका ये या इसका माना भी कर सकते हैं अल किताब, अल किताब से मुराद कुरान अजीमुशान, ला का मैना नहीं, रईबा शक को कहते हैं, फी ही
इसमें जालिकल किताबु ला रईब फी, इस किताब में कोई शक नहीं है, हुदन, हुदन का माना हिदायत, लिल मुत्तकीन, मुत्तकीन कहते हैं परहेजगारों को, डरने वालों को, तकवा इख्तियार करने वालों को, इसका माना बनेगा हुदन लिल मुत्तकीन। ये कुरान हिदायत है डरने वालों के लिए, या इसका माना यूं भी कर सकते हैं, ये कुरान हिदायत है परहेजगारों के लिए। ज़ालिकल किताबु ला रईब फी हुदल लिल्मुत्तकीन, इस किताब के अंदर कोई शक नहीं और ये किताब मुत्तकीन के लिए हिदायत है। अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब व युकीमूना अस्सलाह मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून। अल्लाह ने फिर आगे मुत्तकीन की सिफात बयान फरमाई कि मुत्तकीन कौन होते हैं, जो बिन देखी चीजों पर ईमान लाते हैं, जैसे हमने फरिश्तों को नहीं देखा फरिश्तों पर ईमान लाते हैं, हमने किताबों को उतरते हुए नहीं देखा ईमान लाते हैं, हमने जन्नत और दोजख को नहीं देखा ईमान रखते हैं, हमने कब्र के अजाब को नहीं देखा ईमान रखते हैं, जैसे ईमान मुफस्सल आमंतु बिल्लाही व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिर वल क़द्र खैरिही व शर्रिही मिनल्लाहि तआला वल बाथ बादल मौत। तो मुत्तकीन वो होते जो बिन देखे ईमान लाते हैं, और दूसरी सिफत वह युकीमून अस्सला, और नमाज को कायम करते हैं, वह मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, और जो तक दिया उसमें से वो खर्च करते हैं। तो ये तीन सिफात अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुत्तकीन की बयान फरमाई है। इंशाअल्लाह अगले सबक के अंदर हम तकवा के हवाले से पढ़ेंगे कि तकवा किसे कहते हैं, मुत्तकी किसे कहते हैं, परहेजगार किसे कहते हैं, ताकि ये हमें समझ में आ जाए और फिर तकवा किन चीजों से हासिल होता है। तो इंशाअल्लाह उसकी बरकत से फिर अल्लाह ताला हमें, जब तकवा हमारे अंदर आएगा तो कुरान हमें रास्ता दिखलाएगी, कुरान की वजह से फिर हमें इंशाअल्लाह हिदायत नसीब हो जाएगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआ है अल्लाह ताला हम सबको कुरान समझने और कुरान अजीम शान पे अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वा आखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।